أَيُّهَا النَّاسُ قَدْ جَاءَتْكُم مَوْعِظَةٌ مِّن رَبِّكُمْ وَشِفَاءٌ لِمَا فِي الصُّدُورِ وَهُدًى وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ قُلْ بِفَضْلِ اللَّهِ وَبِرَحْمَتِهِ فَبِذَلِكَ فَلْيَفْرَحُوا هُوَ خَيْرٌ مِّمَّا يَجْمَعُونَ نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير سورہ ہود ما شاء الله ہماری تکمیل کے مراحل میں داخل ہو چکی ہے آج ہم 96 سے 109 آیت تک پڑھیں گے اور انشاءاللہ کل ہماری سورت مکمل ہو جائے گی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَى بِآيَاتِنَا وَسُلْطَانٍ مُبِينٍ، اور البتہ تحقیق ہم نے بھیجا موسیٰ علیہ السلام کو اپنی نشانیوں کے ساتھ اور واضح دلائل کے ساتھ۔ موسیٰ علیہ السلام کو ہم نے نشانیوں کے ساتھ بھیجا، بِآيَاتِنَا، آیات جو ہے یہ آیت ان کی جمع ہے۔ بعض کہتے ہیں کہ تورات اور جو معجزات اللہ تعالیٰ نے ان کو دیے تھے اس سے وہ مراد ہیں، اور بعض کے نزدیک آیات سے مراد وہ جو 9 معجزے اللہ نے دیے ہیں وہ مراد ہیں، اور سلطان المبین سے مراد ہے روشن دلیل یعنی عصا جو ان کو دیا گیا تھا۔ عصا بھی اگرچہ ان 9 معجزات میں سے تھا جنہیں آیات تسعہ کہا جاتا ہے، تسعہ کا مطلب ہوتا ہے 9، یعنی 9 نشانیاں، لیکن یہ معجزہ ایک بہت ہی عظیم و شان تھا، اس لیے اس کا خصوصی طور پر ذکر کیا گیا۔ آیات ہی نام بھی معجزات ہیں اور سلطان المبین بھی، اور بعض کے نزدیک اس سے مراد تورات ہے۔ الی فرعون، فرعون کی طرف بھیجا، و ملائہی اور اس کے سرداروں کی طرف۔ ملائہی کا لفظ ہی تو مطلب ہوا اس کے، اور ملعون کا لفظ ہم پہلے بھی پڑھ چکے ہیں، اس سے مراد قوم کے وہ ممتاز قسم کے لوگ جو ان کے سردار تھے، فرعون کے ساتھ جو اس کے دربار کے جو اس کے بڑے اہم عہدوں پہ فائز جو لوگ تھے، ان کا یہاں ذکر اس لیے کیا گیا کہ چونکہ جو ایسے لیڈر ہوتے ہیں نا وہی قوم، کسی بھی قوم کے ہر معاملے کے ذمہ دار ہوتی ہیں اور قوم انہی کے پیچھے چلتی ہیں۔ اگر یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لے آتے تو یقیناً پھر ان کی ساری قوم ایمان لے آتی، لیکن جب وہ ایمان نہیں لائے تو کوئی ایمان نہیں آیا۔ فتبعوا امر فرعون، تو انہوں نے پیروی کی فرعون کے امر کی، یعنی انہوں نے پیروی کی فرعون کے حکم کی۔ وما امر فرعون برشید، اور نہ تھا فرعون کا حکم بالکل کوئی بھلائی والا، رشید، رشت و ہدایت سے خالی، زی رشت کے معنوں میں ہوتا ہے رشید، رشت والا، یعنی بات تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی رشت و ہدایت والی تھی لیکن اسے ان لوگوں نے نہ مانا، رد کر دیا، اور فرعون کی بات جو رشت و ہدایت سے خالی تھی اس کی پیروی کی۔ یقدوم قومہ، وہ پیش رو ہوگا، یقدوم، آدم یقدوم کا مطلب ہوگا آگے آگے ہوگا، پیش رو ہوگا، قومہ اپنی قوم کا، یوم القیامت قیامت کے دن، فرعون، فأورادہم پھر وہ جا داخل کرے گا ان کو، وارد کرنا نہیں ہوتا وارد ہونا، اورادہم انہیں وارد کرے گا، داخل کرے گا ان کو، جا اتارے گا ان کو، النارا آگ میں، وبئس الورد المورود اور کتنی بری ہے وہ گھاٹ، وہ پینے کی جگہ جس پر پینے کے لیے آیا جائے گا۔ فرعون جس طرح دنیا میں ان کا رہبر بنا ہوا تھا، پیش رو بنا ہوا تھا، قیامت والے دن بھی وہی آگے آگے ہوگا اور اپنی قوم کو اپنی قیادت میں لے کے جائے گا اور جہنم میں جا کر
उनको ला खड़ा करेगा। फिर तुम पानी के घाट को कहा जाता है, जहाँ प्यासे जाकर अपनी प्यास बुझाते हैं। लेकिन यहाँ पर जहन्नम को विर्दुन कहा गया है, मौरूद वो मुकाम या वो जगह जहाँ पे आया जाता है, यानी घाट जहन्नम जिसमें लोग ले जाए जाएंगे, यानी जगह भी बुरी और जाने वाले भी ना उसके लगे। वबिसल विर्दुल मौरूद, यानी वो लोग भी बहुत बुरे और जिस जगह पे जाया जाएगा वो जगह भी बहुत बुरी। वह उत्बयू फी हाजिही लानतन, और वो पीछे लगाए गए इस दुनिया में लानत। उत्बयू जो है ना, कैसे वाइस का है सीगा, वो पीछे लगाए गए यानी उन पर लगा दी गई। फी हाजिही इस दुनिया में लानतन लानत, व यौमल कयामत और कयामत के दिन, कयामत के दिन भी, यानी कि इस दुनिया में भी उन पे लानत है और कयामत के दिन भी उन पे लानते ही पड़ेंगी। बेसर रिफ्दुल मरफूद, कितना बुरा है इनाम रिफ्त अल मरफूद जो उनको दिया गया। रिफ्त तुम कहते हैं इनाम या अतिये को, यानी यहाँ पे जो लानत का अतिया उनको मिला है ना, जो तोहफा उनको लानत का मिला है उसे कहा गया, उसे कहा गया रिफ्त। इसीलिए इसे बहुत बुरा इनाम करार दिया। मरफूद तुम से मुराद है वो इनाम जो किसी को दिया जाए, यानी ये रिफ्तुन जो है उसकी ताकीद के लिए आया मरफूद, बहुत ही बुरा है वो इनाम जो उनको दिया गया। वह उत्बिऊ फी हाजिही लानतन, और पीछे लगा दी गई उनके इस दुनिया में लानत, व यौमल कयामती और कयामत के दिन भी। बिसर रिफ्तुल मरफूद, बहुत बुरा तोहफा है जो किसी को दिया जाए। राली का ये मिन अम्बाइल कुरा, बस्तियों की चंद खबरें हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अब खिताब है कि बस्तियों की ये बास खबरें हैं जिन्हें हम नकुस्सुहु, हम बयान कर रहे हैं उसको, अलैका आपके सामने, ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम आपके सामने ये जो खबरें बयान कर रहे हैं ये बस्तियों की कुछ खबरें हैं। मिनहा उनमें से कायम, कुछ तो खड़ी हैं मौजूद हैं। हसीद और बाज की फसलें कट गई हैं, यानी बाज ऐसी हैं जो कि अब अपनी जगह पे मौजूद नहीं हैं। कायम उनसे मुराद वो बस्तियां जो अपनी छतों पर कायम हैं, यानी अभी भी वो मौजूद हैं, उनके कुछ असरात बाकी हैं। और हसीद का लफ्ज जो है वो उस खेत के लिए बोला जाता है जिसकी फसल काट ली गई है। कभी आपने ऐसा खेत देखा होगा तो जिसकी फसल कट गई हो, जैसे जब गंदम काट ली जाती है, उठा ली जाती है, फिर आप देखें कि फसल के कटने के बाद खेत में जो वीरानी का मंजर होता है उसके साथ अजाब से तबाहशुदा बस्तियों को तशबीह दी गई। फिर इन बस्तियों में जो में कुछ तो ऐसी हैं जिनका नामो निशान तक मिट चुका है, मगर कुछ ऐसी भी हैं जिनके आसार बाकी रखे गए हैं। मसलन कौम आद की आबादियों का कहीं नामो निशान तक नहीं मिलता, जिससे ये पता चल सके कि ये कौम आबाद कहाँ थी। अगर जी आजकल कुछ सैटेलाइट के जरिए उनके शहर और शद्दाद की जन्नत के भी कुछ आसार जेरे ज़मीन मिलने का कुछ दावा किया गया। दूसरी तरफ कौम समूद के जो मकानात हैं उनके खंडरात आज भी मौजूद, यानी कुछ को तो हमने कायम रखा और कुछ को बिल्कुल तबाह कर दिया, मिटा दिया। ठीक है, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ज़ालिका मिन अम्बाइल कुरा, ये कुछ तबाहशुदा बस्तियों की खबरें हैं। अम्बाउन नकुस्सुहु अलैका, जो हम बयान करते हैं आपके सामने। मिनहा उनमें से कायम, उन कुछ कायम है। वह हसीद और कुछ मिट चुकी है। वमा ज़लमनाहुम, और नहीं हमने जुल्म किया उन पर। ये जो बस्तियों की तबाही हमने आपको सुनाई है, कौम आद, कौम समूद, नूह अलैहिस्सलाम की कौम और फिर लूत की कौम, ये जो शुएब अलैहिस्सलाम की बस्ती की तबाही के जो किस्से हमने आपको सुनाए हैं, हमा जलम ना हूँ, हमने तो उन पर कोई जुल्म नहीं किया। वलाकिन, और लेकिन, जालमू, उन्होंने जुल्म किया अंफुसा हूँ, अपनी जानों पर। फमा आगनत, फिर ना उनके काम आए, अनहुम, उनके आलिहत हमती, वो माबूद उनके, अल्लाह की, जिनको यद ऊना वो पुकारते थे, मिन दून इल्लाही, अल्लाह के सिवा, मिन शय, इन कुछ भी। ये जो तबाह होने वाले लोग थे, इनका सबसे बड़ा जुल्म क्या था? इन्न शिर्क लज़ुल्मुन अज़ीम,
शिर्क उनका सबसे बड़ा जुल्म था, शिर्क को जुल्म अजीम कहा गया। तो वो माबूद जिनकी वो पूजा करते थे अल्लाह को छोड़ के, फिर उस वक्त उनके कोई काम ना आया। लम्मा जा अम्र रब्बिक, जब आ गया तेरे रब का हुक्म, जब अजाब का फैसला हो गया, तो उस वक्त उनके ये माबूद, उनके ये बुत, उनके कुछ काम ना आ सके। वमा जादूहुम, और नहीं उन्होंने ज्यादा किया उनको, गैर ततबीब, सवाए बर्बादी के। ततबीब का मतलब क्या है? तबाही, बर्बादी, हलाकत। जैसे वो सूरत है ना, तब्बत यदा, टूट जाए दोनों हाथ अबी लहब, अबी लहब के, व तब, और वो खुद भी बर्बाद हो जाए। तो ये वही लफ्ज है। वमा जादूहुम गैर ततबीब, जिनकी वो पूजा करते थे उसने उनको बर्बादी के सिवा कुछ ना दिया। वकदालिका, और इसी तरह, अख्ज़ रब्बिक, इसी तरह होती है पकड़ तेरे रब की। इज़ा अख़ज़ल क़ुरा, जब वो पकड़ता है बस्तियों। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तेरा रब जो बहुत रहीम भी है, करीम भी है, जब किसी बस्ती में गुनाह और मासियत का चलन आम हो जाता है, जब लोग जुल्म, शिर्क जैसे जुल्म में मुलव्विस हो जाते हैं, तो फिर अल्लाह का अजाब उन पे इस तरह से आता है कि जैसे एक सूरत पे आता है ना, इन्ना बत्शा रब्बी कला शदीद, तेरे रब की पकड़ फिर बड़ी सख्त होती। इसी तरह होती है तेरे रब की पकड़ जब वो पकड़ता है बस्तियों को। किन बस्तियों को? वही या जालिमतुन, जब जो जुल्म करने वाली होती है। इन्ना अख्ज़हू अलीमुन शदीद, बेशक उसकी पकड़ बड़ी दर्दनाक और बड़ी सख्त है। जब वो पकड़ने पे आता है, मोहलत भी देता है अपने बंदों को, बहुत देर तक मोहलत दिए रखता है, लेकिन जब वो पकड़ता है तो फिर ऐसे ही पकड़ता है। इन्ना फी ज़ालिका लआयतन, बेशक इसमें यकीनन निशानी है। लिमन, उसके लिए जो, खाफ अज़ाब अल आखिरत, जो डरता है आखिरत के अजाब से। ज़ालिका यौम मजमू उन, ये वो दिन है कि जमा किए जाने वाले हैं, लहुन नास, उसमें सब लोग। वज़ालिका यौम मशहूद, और ये वो दिन है कि जिसमें हर एक हाजिर किया जाने वाला। क़यामत का तज़करा इस सूरत में इस अंदाज से हुआ है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे सूरह हूद और इसकी बहनों ने बूढ़ा कर दिया। अब देख लें ये अंदाज। ज़ालिका यौम मजमू लहुन नासु व ज़ालिका यौम मशहूद, सब लोगों को उस दिन अपने रब के सामने हाजिर होना है, अपने रब के सामने पेश होना है। और बचेगा कौन उस दिन? वाली मन खाफा मकाम और रब्बी जन्नतान, सूरह रहमान में आता है ना, जो अल्लाह के खौफ से डर गया, डरने वालों के लिए, जिनको अल्लाह का आज इस दुनिया में रहते हुए डर है, तो इस दुनिया में रहते हुए अपने अल्लाह का खौफ अपने दिल में रखते हैं, उनको ना सिर्फ उस दिन बचा लिया जाएगा, बल्कि वाली मन खाफा मकाम रब्बी ही जन्नतान, दो जन्नतें उसको मिलेंगी जो अपने रब के सामने खड़ा होने से उस दिन डर गया। वो हाजिर होने का दिन है। वमा नुअख्खिरुहु, और हम मुअख्खर करते इस दिन को, इल्ला लिअजलिन मअदूद, हमने उसे क्यों मुअख्खर किया हुआ है, हम क्यों उसको जल्दी नहीं दे आते। बाज़ दफ़ा मुशरिकीन ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बार बार ये कहा करते थे ना कि जिस दिन का डरावा आप देते हैं वो दिन फिर ले क्यों नहीं आते, क्यों नहीं आ जाता वो दिन फौरन ही। तो फरमाया कि हम उसको मुअख्खर क्यों कर रहे हैं, उसके मुअख्खर करने की कोई वजह है। इल्ला लियाजलिल मअदूद, और वो वजह ये है कि अल्लाह ने उसके लिए एक दिन मुकर्रर कर रखा है। उस दिन से पहले वो दिन नहीं आ सकता, उस दिन से पहले अल्लाह ताला उसको नहीं ला सकता। यौम याति, जब वो आ जाएगा, उसका जरा तसव्वुर करें कि जब वो दिन आ जाएगा, ला तकल्लमु नफ्सुन इल्ला बिइज़्निही, फिर नहीं कलाम कर सकेगा कोई भी नफ्स इल्ला बिइज़्निही, मगर उसकी इजाजत से, यानी उसकी इजाजत से फिर उस दिन कोई बात कर सकेगा अल्लाह से, इसके अलावा किसी को बोलने की इजाजत ना होगी। गुफ्तगू ना करने का
मुराद यहाँ है कि अल्लाह के सामने किसी तरह की शफाअत करने की किसी में हिम्मत नहीं होती। हाँ, जिसको अल्लाह ताला इजाज़त दे दे उसको ये इजाज़त मिल जाए शफाअत की, जैसे कि हमें बहुत सी हदीस से पता चलता है कि बहुत से लोगों की शफाअत कबूल की जाएगी, जैसे शहीद के बारे में आता है, हाफिज़ कुरान के बारे में आता है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद शफाअत करेंगे अपनी उम्मतों की, लेकिन इल्ला बे इस्मी, जैसे हमने उस पर भी पढ़ा है ना आयतुल कुर्सी में भी पढ़ा है, इल्ला बे इस्मी, अल्लाह की इजाज़त के बगैर कोई किसी से सिफारिश नहीं कर सके। एक हदीस में आता है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उस दिन अम्बिया के अलावा किसी को गुफ्तगू करने की हिम्मत ही ना होगी, और अम्बिया की जबान पर भी उस दिन सिर्फ एक ही बात होगी कि या अल्लाह हमें बचा ले, या अल्लाह हमें बचा ले, रब्बी नफसी रब्बी नफसी। अम्बिया भी उस दिन अपनी जान की फिक्र में होंगे। हजरत नूह अलैहिस्सलाम को ये फिक्र दामनगीर होगी कि मैंने अल्लाह की मर्जी के खिलाफ अपने बेटे की को क्यों पुकारा, जब पे अल्लाह ताला ने उस पे आपको कहा कि ये आपके अहल में से नहीं। इसी तरह हर नबी से कोई ना कोई कोई कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं जो कुताही कहीं हुई तो उनको उस अपनी उस बात पे ये डर होगा, ये खौफ होगा कि कहीं अल्लाह मुझे इस बात पे ना पकड़ ले। एक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होंगे जो रब्बी नफसी की बजाय रब्बी उम्मती, अल्लाह मेरी उम्मत, वो अपनी उम्मत के लिए परेशान होंगे, वो अपनी उम्मत के लिए दुआएं करते होंगे अल्लाह ताला से। तो ये जो आगे है यौम याती ला तकल्लमु नफ्सुन, जिस दिन वो दिन आ जाएगा ला तकल्लमु नफ्सुन, नहीं कलाम कर सकेगा कोई शख्स इल्ला बिइज्नि ही मगर उसकी इजाजत से, फमिनहुम शकीयुन व सईद, फिर उनमें से कोई तो शकी होगा कोई सईद होगा, कोई बदबख्त होगा और कोई खुशबख्त होगा। शकी होता है ना उर्दू में भी इस्तेमाल होता है, कहते हैं बड़ा शकीउल कल्ब है, कोई बदबख्त होगा और कोई नेक बख्त होगा। फअम्मल्लज़ीना, बस रहे वो लोग शकू जो बदबख्त हुए, फफिन्नार वो आग में जाएंगे, वो आग में होंगे। फफी फा का मतलब है पस या तो, फी का तो है ही में, फिन्नारी वो आग में होंगे। लहुम उनके लिए फी हा उसमें, यानी उस आग में जफीर उन चीखना चिल्लाना है, व शहीक और धाड़ना होगा, चीखना चिल्लाना धाड़ना चीखें मारना रोना और सिसकियां भरना आहें भरना। लहुम फीहा जफीर व शहीक, ये बहुत हॉरिबल अल्फाज हैं। खालिदीन फीहा, हमेशा रहेंगे उसमें। अच्छा, हमेशा यहाँ पे कुरान में आपने पढ़ा होगा जब भी जहन्नुम की बात आती है, खालिदीन फीहा आबादा, उसमें हमेशा हमेशा रहेंगे, यही लफ्ज हमेशा इस्तेमाल होता है। लेकिन यहाँ पर ये एक ऐसा मुकाम है जहाँ पे एक इस्तिस्ना भी है कि खालिदीन फीहा के साथ अल्लाह ने फरमाया मा दामत इस्समावात, जब तक के कायम रहें आसमान बल अर्ज और जमीन, कि वो हमेशा रहेंगे उस आग में। मा दामत इस्समावात जब तक के कायम रहें आसमान और जमीन, इल्ला माशा रब्बुक मगर जो चाहे तेरा रब, इन्ना रब्बका बेशक तेरा रब, फ़आलुल लिमा युरीद फ़आल कर गुजरने वाला है, लिमा युरीद उसको जिसे वो चाहता है, बेशक तेरा रब जो चाहे वो करता है। अब इस में ये जो चूंकि इस्तिस्नात आ गए हैं ना, कुछ एग्जेम्पशंस आ गई हैं, पहले तो हर जगह पे यही होता है कि जहन्नुम में जाएंगे खालिदीन फीहा अबदा, उसमें हमेशा हमेशा रहेंगे, लेकिन यहाँ पे अल्लाह ताला ने ये जो बात की है ये एक तरह से कहना चाहिए ना कि कुछ आयात बड़ी मुश्किल होती हैं कुरान की, उनको समझना और उनमें फिर उसमें फिर मुफस्सरीन की डिफरेंट आरा भी हो जाती हैं। तो यहाँ पे भी खालिदीन फीहा के साथ जो इस्तिस्नात आए हैं कि जन्नत और जहन्नम कब तक रहेंगी, क्या हमेशा रहेंगी, या ये जो अल्लाह ताला ने फरमाया मा दामा
दामत इस समावात वल्लत, जब तक कि जमीन व आसमान कायम रहेंगे। इससे मुराद अबदियत भी हो सकती है, और इस तरह का कोई ये भी हो सकता है कि मतलब कोई इशारा शायद अल्लाह ने इस तरह का दिया कि शायद कभी कोई ऐसा वक्त आए जब जमीन व आसमान का वो ये निज़ाम ही बदल जाए। मतलब जैसे कुरान में आता है ना कि जमीन व आसमान जो हैं ये अल्लाह ताला बदल देगा, जमीन को बदल देगा, आसमान को बदल देगा। तो हो सकता है कि ये जमीन दुनिया की और दुनिया का आसमान तो ये खत्म हो ही जाएगा, उसके बाद जो उस आखरत वाला जमीन व आसमान बनेगा, बाज़ उलमा कहते हैं कि इससे वो मुराद है। जब जन्नत हमेशा रहेगी तो जन्नत वाला जो जमीन व आसमान है वो भी हमेशा हमेशा रहेंगे, तो यहाँ इससे मुराद ये है मा दामत इस समावात वल्अर्ज़। तो इसलिए कि वो जो आयात है ना जिसमें जिसमें है कि जहन्नुम में हमेशा हमेशा रहेंगे आबादन, तो ये उसके खिलाफ नहीं जा रही, बल्कि हो सकता है कि ये वो आसमान जमीन व आसमान उसकी बात। एक और बात भी है कि अरबों में ये बात मुहावरतन इस्तेमाल की जाती थी, जब किसी चीज़ की हमेशगी को बयान करना होता फिर कहा जाता मा दामत इस समावात वाला, जब तक जमीन व आसमान नहीं। क्योंकि कुरान अरबी में आया है तो इसलिए मुहावरे भी फिर अरबों ही के इस्तेमाल किए गए। तो बहरहाल जो भी इससे मुराद हो, तो उल्मा ने इसमें बाज ने ये कहा है कि हो सकता है कि जन्नत या जहन्नम जो है अल्लाह ने आगे ये भी कह दिया ना कि मेरे पास अख्तियार है इल्ला मा शा अरब, जब तक तेरा रब चाहे, जहाँ जहन्नम की बात हो रही है ना, तेरा रब जो चाहे वो करने वाला है। हो सकता है कि अल्लाह ताला अगर खुद ही किसी के अजाब में तख़फीफ करना चाहे या किसी को एक मुद्दत तक अजाब देकर जहन्नम से निकालने का फैसला फरमाए, उसे इसका पूरा अख्तियार, जज़ा व सज़ा के बारे में अल्लाह का अख्तियार कुल्ली है, और ये भी अल्लाह का फैसला है कि कफ्फार के लिए जहन्नम अबदी ठिकाना है, और जो मुसलमान हैं वो अपनी गलतियाँ और अपने गुनाहों की सजा भुगतने के बाद अल्लाह ताला उनको जन्नत में दाखिल करेगा। बहरहाल अल्लाह का कलाम है, जिस हद तक हमें समझ आती है हम इसको समझने की कोशिश करते हैं, और कुरान के तो मीनिंग वक्त के साथ साथ भी और इसके पहलू सामने आते रहते हैं। वअम्मल लज़ीना सुईदु, दोनों की बात हुई थी ना कि कुछ सईद हैं और कुछ शकी हैं, तो यहाँ शकी का तो पीछे बता दिया, वअम्मल लज़ीना शकू जो बदबख्त है वो तो जहन्नुम में रहेंगे, धाड़ेंगे, चीखेंगे, रोएंगे, हमेशा रहेंगे। और अब आगे बात उनकी, वअम्मल लज़ीना सुईदु, और रहे वो लोग जो खुश किस्मत बनाए गए। सुभान अल्लाह, अल्लाहुम्मा जअलना मिन्हुम फफिल जन्नति, वो जन्नत में होंगे, खालिदीन फीहा, वो उसमें हमेशा हमेशा रहेंगे, मा दामत इस समावात वल्अर्ज़, जब तक कायम है आसमान और जमीन, इल्ला माशा रब्बुक, मगर जब तक चाहे तेरा रब, अता अन गैर मजजूज, ये ऐसी अता है जो ख़त्म नहीं की जाने वाली। ये जो अल्फाज है ना, ये ऐसी अता है, ये ऐसी बख्शिश है जो कभी ख़त्म नहीं होगी। इन आयात में जन्नत और जहन्नम का जो मुआजना किया गया है, इसमें जन्नत के लिए अता अन गैर मजजूज के अल्फाज जो हैं वो अजाफी तौर पर इस्तेमाल किए गए हैं। तो जन्नत और जहन्नम दोनों ही अबदी हैं, लेकिन जन्नत के लिए अल्लाह ताला ने ये एक लफ्ज इस्तेमाल किया है कि अता अन, ये अता है, गैर मजजूज, ये बख्बी इंतहा बख्शिश है तेरे रब की जो कभी खत्म नहीं होने वाली। गैर मजजूज के मानी होते हैं गैर मकतू, यानी ना ख़त्म होने वाली अता। इससे पता चलता है कि जिन गुनाहगारों को जहन्नम से निकाल कर जन्नत में दाखिल किया जाएगा, उनका दाखिला भी आर्जी नहीं होगा, बल्कि वो भी हमेशा हमेशा के लिए होगा, और तमाम जन्नती हमेशा अल्लाह की अता और उसकी नेमतों से लुत्फंदोज होते रहेंगे। उसमें कभी कमी वाक्या नहीं होगी, कोई गैप नहीं आएगा, ये नहीं होगा कि ये तो बड़ा गुनाहगार था, ये तो जहन्नम में रहता था। और हदीस से हमें पता चलता है कि एक जर्रे के बराबर, एक राई के बराबर भी अगर किसी के दिल में ईमान होगा, बिल आखिर उसको जहन्नम से निकाल के जन्नत में ले जाया जाएगा। और तमाम मोमिन मुसलमान जो हैं अपने अपने गुनाह भुगतने के बाद, लेकिन वहाँ का दिन भी 50,000 साल का है, अगर किसी को खुदा न खास्ता कोई एक दिन या आधा दिन भी कहीं जहन्नुम में रहना पड़ गया तो ये कोई छोटी सजा नहीं। अल्लाहुम्मा ला
فَجْعَلْنَا مِنْهُمْ اللہ ہمیں جہنم سے بچائے, اللہ تعالیٰ ہمیں جنتیوں میں شامل کرے. اللہم اجعلنا منہم فلا تک فی مریتم, بس آپ نہ ہوں شک میں اس سے. مریتن بھی شک کو کہتے ہیں, جیسے ریبات بھی شک کو کہا جاتا ہے, اسی طرح مریتن بھی شک کو کہا جاتا ہے. فلا تک, بس نہ آپ ہوں فی مریتن کسی شک و شبہ میں, مما اس سے جو یعبدو وہ عبادت کرتے ہیں, ہا اولائی یہ لوگ جس کی عبادت کرتے ہیں, ہا اولائی یہ لوگ, ما یعبدونا نہیں یہ عبادت کرتے, الا مگر کما یعبدو جیسا کہ عبادت کرتے تھے, آباؤہم ان کے باپ دادا, من قبل اس سے پہلے, وَإِنَّا اور بے شک ہم, لَمُوَفُّوهُمْ البتہ پورا پورا دیں گے ان کو, نصیبہم ان کا حصہ, غیر منقوص بغیر کسی کمی کے, بغیر اس کو کم کیے. ناقص ینقص ہوتا ہے نا, کم کرنا, نقص کا لفظ بھی اسی سے ہوتا ہے, اس سے مراد وہ عذاب ہے جس کے وہ مستحق ہیں, اس میں کوئی کمی بیشی نہیں کی جائے. یہ جو بتوں کی پوجا کرتے ہیں, ہم انہیں پورا پورا ان کا عذاب دیں گے, غیر منقوص, اس میں کوئی کمی نہیں کی جائے گی. اب ان آیات کو ہم دیکھتے ہیں جی, ان میں سے جو مشکل الفاظ تھے اب تو یہ اتنے مشکل نہیں رہے, بار بار ریپیٹ کیے جاتے ہیں. ارسلنا ہم نے بھیجا, وی سینٹ, ارسلا یرسلو ارسال بھیجنا, جیسے کہتے ہیں نا خط رسال کرنا, تو ارسال کرنا ہوتا ہے بھیجنا, ارسلا اس کا ماضی ہے, تو ماضی ہی یہ لفظ ہے, ارسلنا یہ فعل ماضی جمع متکلم کا صیغہ ہے. فتابعوا انہوں نے پیروی کی, دے فالوڈ, اتبع یتبعوا اتباع پیروی کرنا, اس سے یہ فعل امر کا فعل ماضی کا صیغہ ہے. اتبع کو جب جمع بنایا گیا تو بن گیا اتبعوا انہوں نے پیروی کی, یقدم وہ آگے آگے ہو, ہی ول پریسیڈز, قدم یقدم قدم آگے آگے ہونا, قدم سے ہے نا یہ لفظ قدم اٹھانا. فاورادہم پھر وہ انہیں لا ڈالے گا, ٹیک ٹو ڈسینڈ دم, اورادہ یورید ارادن ہوتا ہے پہنچانا یا ڈالنا, اورادہ یہ فعل ماضی واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے, آخر میں اس کے ہم لگا اور شروع میں فا لگا, فاورادہم. واتبعوا اور ان کے پیچھے لگا دی جائے گی, اتبعوا دے ور فالوڈ, اتبع یتبعوا اتباع پیچھے لگنا یا پیروی کرنا, اتبعوا پیچھے لگا دی جائے گی. نقصہ ہم ان کو بیان کرتے ہیں, قصہ کا لفظ بھی اسی سے ہوتا ہے, قصے چونکہ بیان کیے جاتے ہیں, قصہ یا قصو قصہ سن بیان کرنا, قصہ یقصو وہ بیان کرتا ہے, اور نقصو ہم بیان کرتے ہیں, نقصو ہم اس کو بیان کرتے ہیں یا ان کو بیان کرتے ہیں, ان قصوں کو, وی نریٹڈ اٹ. ظلم نہ ہوں, یہاں پہ زبر ہے, کھڑی زبر ہونی چاہیے, ظلم نہ ہوں ہم نے ظلم کیا ان پر, ظالما یظلم ظلم ظلم کرنا, ٹریٹڈ انجسٹلی دیم, تو ظالما اس نے ظلم کیا, ظلم نہ ہم نے ظلم کیا, جیسے وہ دعا ہے نا ربنا ظلم نہ, اے ہمارے رب ہم نے ظلم کیا, تو یہ ہے ظلم نہ ہم نے ظلم کیا, ہم ان پر, ظالموں انہوں نے ظلم کیا, تو یہ فعل ماضی کا جمع مذکر غائب کا صیغہ ہے, ظالما سے ظالموں جمع ہو گیا, اور جب یہ جمع متکلم ہوا تو ظلم نہ بن گیا, تو ظالما یظلم ظلم دونوں کو کا ایک ہی ماضی ہے, دونوں کا ایک ہی مضارع ہے, اسی سے ظلم نہ بن گیا, فعل ماضی جمع متکلم اور فعل ماضی جمع مذکر غائب. اغنت وہ کام آیا, اٹ اویلڈ, اغنا
युग्नी, इग्नाउन, काम आना या बेपरवाह होना भी इसका मतलब होता है। जैसे अल्लाह ताला गनी है ना, बेपरवाह। जादूहुम, उन्होंने बढ़ाया उनको, ज्यादा उसने बढ़ाया, जादू उन्होंने बढ़ाया, हम उनको, दे इंक्रीज देम, उनको बढ़ाया, ज्यादा यजीदू, ज्यादा तुम बढ़ाना। अखजल कुरा, उसने वो पकड़ता है बस्तियों को, अखजा अखजा उसने पकड़ा बस्तियों, या खुजू वो पकड़ता है, अखजुन पकड़ना, ही सीज्ड द टाउन्स, खाफा वो डरे, ही फियर्ड, खाफा या खाफु खौफुन, फिल माजी वाहिद मुज़क्कर गायब का सीगा है, खौफ दुनिया में इस्तेमाल होता है, मतलब इसका होता है डरना। नुअख्खिरुहु, हम इसको मुअख्खर कर रहे हैं, वी आर डिलेइंग इट, मुअख्खर करना उर्दू में आम इस्तेमाल होता है, अख्खारा उसने मुअख्खर किया, युअख्खिर वो मुअख्खर करता है, ताखीर उन मुअख्खर करना, कहते हैं इस काम में ताखीर हो गई है, काम मुअख्खर हो गया, यानी इसको देर हो गई है, उसमें डिले हो गया है, हम उसको मुअख्खर कर रहे हैं। युअख्खिरु जैसे है ना, या के साथ वो मुअख्खिर कर रहा है या करता है, नून लग गया तो फिर हम मुअख्खिर कर रहे हैं। ला तकल्लम, बात नहीं करेगा, नॉर इट स्पीक्स, तकल्लमा या तकल्लमु, तकल्लुमुन, बात करना। शकू, वो बदबख्त हुए, शकिया से शकू, जमा का सीगा, देवर, अनफॉर्चुनेट, शकिया यशका शकावतुन, बदबख्त होना, दामत, जब तक कायम है, अनटिल इट रिमेन, दामा यदूमु, दवामुन, कायम होना, दवाम कहते हैं ना, किसी चीज को दवाम नहीं है, यानी हमेशा कोई चीज कायम नहीं रह सकती, दामत, जब तक कायम है, जब तक की तो खैर इधर भी नहीं है, दामत कायम है। सुईदू, वो खुशबख्त बनाए गए, देवर फॉर्चुनेट, सादा यस अदु सादुन, खुशबख्त बनाना, साद लोग नाम भी रखते हैं ना, खुशबख्त। सुईदू ये मजहूल है, पैसी वाइज है, वो खुशबख्त बनाए गए। तिलावत सुनते हैं, सुभानक अल्लाहुम्मा वबिहमदिक नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तग़फिरुक वनतूबु ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وملئه فاتبعوا أمر فرعون وما أمر فرعون برشيد يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار وبئس الورد المورود وأتبعوا في هذه لعنة ويوم القيامة بئس الرفد المرفود ذلك من أنباء القرى نقصه عليك منها قائم وحصيد وما ظلمناهم ولكن ظلموا أنفسهم فما أغنت عنهم آلهتهم التي يدعون من دون الله من شيء التي يدعون من دون الله من شيء لما جاء أمر ربك وما زادوهم غير تتبيب وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود وما نؤخره إلا لأجل معدود يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه فمنهم شقي وسعيد فأما الذين شقوا ففي النار لهم فيها زفير وشهيق
خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك إن ربك فعال لما يريد وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك عطاء غير مجدود فلا تك في مرية مما يعبد هؤلاء ما يعبدون إلا كما يعبد آباؤهم من قبل وإنا لموفوهم نصيبهم غير منقوص